क्या आपने कभी सोचा है कि शेर हमें देखते ही तुरंत हमला क्यों नहीं करते? अक्सर आपने देखा होगा कि जब कोई बाइक सवार या टूरिस्ट शेरों के बिल्कुल पास से गुजरते हैं तो वे हमला करने के बजाय बस उन्हें देखते रहते हैं। क्या हम इंसानों का स्वाद शेरों को पसंद नहीं आता या फिर बात कुछ और है? देखो, पहली बात तो यह है कि शेर हमें किसी खास प्रजाति की तरह नहीं पहचानते, बल्कि हमारा सीधा खड़ा होकर चलना और समूह में रहना उन्हें उलझन में डाल देता है। आमतौर पर शिकार शेर को देखकर भागने लगता है, लेकिन जब हम भागने के बजाय उनके सामने खड़े हो जाते हैं तो उन्हें ये व्यवहार सामान्य नहीं लगता। हकीकत तो ये है कि शेर हमें शिकार के बजाय खतरे के रूप में देखते हैं, क्योंकि सदियों से इंसान ही शेरों का शिकार करते आया है।